हेलो फ्रेंड, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, सीएफसी हमारा बहुत धमाकेदार सेल होने वाला प्रोडक्ट है। जो भी किसान मित्र अपने जानवरों पर एक बार सीएफसी इस्तेमाल करवाए हैं, वो बार बार सीएफसी को खरीदारी करके अपने जानवरों पर इस्तेमाल करवा रहे हैं। क्योंकि सीएफसी दूध बढ़ाता है, दूध को गाढ़ा करता है, जानवरों को बीमारी से बचाता है, जानवरों का डाइजेशन क्रिया फिट रखता है, जानवर को ओवरऑल बॉडी में काम करता है। फ्रेंड्स, छोटे बड़े अन्य सभी जानवरों के लिए कंपनी ने सीएफसी को तैयार किया है, तो एक बार ज़रूर अपने जानवरों को इस्तेमाल कराएं दिए गए नंबर पर।